हे एवरीवन, वेलकम टू स्टडी आईएएस और मैं हूं आपका दोस्त आपका एजुकेटर अमन शर्मा। आप लोगों के लिए डेली करंट अफेयर शो के साथ बड़े हैं सुबह के 6। आज का मोटिवेशनल कोट आप लोगों के लिए दोस्तों, ऑर्डिनरी और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी में सिर्फ एक ही डिफरेंस है, वो है थोड़े से एक्स्ट्रा का। समझ गए हो तो नीचे लाइक का बटन दबाना जरूर बिल्कुल मत भूलना। आज का करंट अफेयर, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने लॉन्च किया है कोविड-19 फैक्ट चेक यूनिट। ये जो यूनिट है ये मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग के अंदर लॉन्च की गई है। ये यूनिट है वो ऑपरेट करेगी जीमेल के थ्रू। यहाँ पर अगर आपको भी कोई ऐसी इमेज लगती है जो कि फेक है तो आप लोग pibfactcheck@gmail.com को सेंड कर सकते हो और वहाँ से आपको रिस्पॉन्स आएगा। वहाँ पे आपको सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन भी प्रोवाइड की जाएगी कोविड-19 से रिलेटेड। और भी कुछ मेजर्स गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ले रही है फेक न्यूज़ को कर्व करने के लिए, जैसे एक व्हाट्सएप चैट बॉक्स भी लॉन्च किया गया था इन सारी क्वारीज के लिए। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने डायरेक्टिव्स इशू किए हैं सोशल मीडिया कंपनीज को टू कर्ब द फेक न्यूज़ अबाउट कम्युनिटी ट्रांसमिशन ऑफ द वायरस इन द कंट्री। अकॉर्डिंग टू WHO, कम्युनिटी ट्रांसमिशन इज द थर्ड फेज ऑफ स्प्रेड ऑफ दिस पर्टिकुलर वायरस। तीसरा फेज है। पहला फेज होता है यहाँ पर इम्पोर्टेड पर्सन्स जो आते हैं, बाहर से आते हैं, उनके अंदर वायरस। दूसरा होता है लोकल ट्रांसमिशन और थर्ड फेज होता है कम्युनिटी ट्रांसमिशन। करेंटली हमारा देश सेकेंड फेज के अंदर है। मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने सारी की सारी स्टेट गवर्नमेंट को बोला है कि आप लोग भी अपना वेब पोर्टल बनाओ जिससे लोगों की मदद की जा सके इस वायरस के बारे में जानकारी देने में, और वहाँ पर मेन फोकस लोकल लैंग्वेज के ऊपर किया जाएगा। होम मिनिस्ट्री ने एक एक्शन टेकन रिपोर्ट भी रिक्वेस्ट करी है स्टेट गवर्नमेंट से, जिससे उन रिपोर्ट्स को सुप्रीम कोर्ट के पास भी पहुंचाया जा सके। कोरोना कवच एक एप्लीकेशन है जिसको भारत सरकार ने लॉन्च किया है। इसकी मदद से एक लोकेशन मैप लॉन्च हो गया है अबाउट दी कोविड-19 पॉजिटिव पेशेंट्स थ्रू GPS। हाईलाइट ये है कि ये जो एप्लीकेशन है इसको लॉन्च किया गया सून आफ्टर, जब इंडिया ने देखा कि ये जो एप्लीकेशन है इसके सेम टाइप की एप्लीकेशन साउथ कोरिया और सिंगापुर में सक्सेसफुल होती हुई नजर आई। कोरोना कवच एप्लीकेशन ट्रैक्स द डेटा ऑफ द यूजर एवरी आवर और अलर्ट भी करता रहता है कि आप किसी कोरोना पेशेंट्स के आसपास से तो नहीं गुजरे। एप्लीकेशन को जॉइंटली डेवलप किया है मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एंड मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर द्वारा। जो एप्लीकेशन है इट इज़ हाईली यूजफुल टू ब्रिंग बैक नॉर्मेल्सी वाइल फाइटिंग फॉर द कोविड-19। जो प्रीवियसली एक्टिविस्ट्स हैं वो बहुत सारे कंसर्न भी रेज कर रहे हैं इस ऐप के लिए, बट दोस्तों याद रखो प्रीवियसली से ज़्यादा आज की डेट में अपनी जान ज़रूरी है। नॉर्मेल्सी लाने में ये ऐप मदद करेगी जिससे कि लोग अगर बाहर भी निकल रहे हैं तो उनको पता रहे कि वो कोई कोरोना वायरस के पेशेंट के आसपास से तो नहीं गुजरे। साथ ही गवर्नमेंट ऑफ इंडिया गाइडलाइंस भी इशू कर रही है अबाउट दी हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन ड्रग। याद रखना दोस्तों कि ये जो हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन ड्रग है इसका इस्तेमाल मलेरिया को ट्रीट करने के लिए किया जाता था। एक प्रिकॉशनरी स्टेप है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा जिससे डिजीज के स्प्रेड को प्रिवेंट किया जा सके। यहाँ पे आयुष मंत्रालय ने काबासूरा चूर्णम को भी यहाँ पर एज अ प्रिवेंटिव मेजर सजेस्ट किया है। ये जो मेथड है दे आर स्पेशली रिकमेंडेड टू एसिम्टोमेटिक पेशेंट्स जो कि कॉन्स्टेंटली इन्फेक्टेड पेशेंट्स के आसपास हैं। Along with these measures, a person shall lead a normal life while fighting against the virus after the lockdown. नेशनल कोरोना सर्वे भी कंडक्ट किया गया दोस्तों 410 डिस्ट्रिक्ट में पिछले 3 दिन के अंदर। ऑब्जेक्टिव था कि यहाँ पर एक कंपैरेटिव स्टडी की जा सके कि किन किन स्टेट्स ने क्या क्या बड़े बड़े कदम उठाए हैं टू कैप्चर प्रोसेस रिलेटेड डेफिशिएंसीज इन द करंट एक्शन टेकन बाय गवर्नमेंट ऑफ इंडिया टू कॉम्बैट द वायरस। इसके साथ साथ प्योरिटीज और कंस्ट्रेंट्स को आइडेंटिफाई करना कि कोरोना वायरस के खिलाफ लड़ाई में क्या क्या हमारी प्रिपेयरनेस रही है। इस सर्वे की हाईलाइट ये थी कि सर्वे को कंडक्ट किया गया बाय डिस्ट्रीब्यूटिंग सम ऑफ द क्वेश्चनियर्स टू डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट्स एंड कलेक्टर्स, और उनको बोला गया कि आप लोग इन सब चीज़ों को पोर्टल में रजिस्टर करवा के रिप्लाईज को सबमिट कराओगे। सर्वे की फाइंडिंग ये कहती हैं कि 75% यहाँ पर प्रिकॉशंस ले रहे हैं कोरोना वायरस से रिलेटेड। 69% लोगों का कहना है कि लॉकडाउन को अच्छी तरीके से हैंडल किया गया। 50% का कहना है कि यहाँ पर अभी भी अवेलेबिलिटी ऑफ बेड्स है, मतलब 50% लोग ये कह रहे हैं कि अभी भी अवेलेबिलिटी ऑफ बेड्स नहीं है, मतलब हेल्थ सेक्टर के अंदर इंटरवेंशन ज़रूरी है। मेन कंसर्न सर्वे का यही था कि यहाँ पर वेंटिलेटर मशीन्स जो हैं उनकी नॉन अवेलेबिलिटी है। दोस्तों अगले आर्टिकल की तरफ आगे बढ़ते हैं। वर्ल्ड गेम्स 2021 को पोस्टपोन कर दिया गया बिकॉज वो टोक्यो ओलंपिक के साथ क्लैश हो रहे थे। अब वो 2022 के अंदर होंगे बिर्मिंघम अल्बामा के अंदर। जो वर्ल्ड गेम्स हैं वो हर 4 साल में एक बार होते हैं।
इट फीचर्स 32 स्पोर्ट्स। ये ओलंपिक्स का पार्ट नहीं है, ये वो 32 स्पोर्ट्स होते हैं जो ओलंपिक्स के पार्ट नहीं है। और ओलंपिक्स को पोस्टपोन कर दिया गया जुलाई 2021 के लिए, तो वर्ल्ड गेम्स भी पोस्टपोन हो गए हैं। जो वर्ल्ड गेम्स हैं वो होस्ट करते हैं अराउंड 3600 एथलीट्स फ्रॉम 100 कंट्रीज़। यहाँ पे गेम्स होते हैं जैसे बॉलिंग होता है, मार्शल आर्ट्स, स्क्वैश, व्हीलचेयर रग्बी, बिलियर्ड्स, तो इस तरीके के गेम होते हैं। पहली बार ये 1981 में हुए थे। ये एक मल्टी स्पोर्ट्स इवेंट है। जो स्पेशलिटी होती है गेम्स की वो ये है कि इन गेम्स को ओलंपिक गेम्स के अंदर कंटेस्ट नहीं किया जाता। आफ्टर द वन टू बी कंडक्टेड इन 2022, अगला जो वर्ल्ड गेम होगा वो चेंगडू 2025 के अंदर होने वाला है। अभी तक जो वर्ल्ड गेम्स हैं वो अभी तक कई अफ्रीकन कंट्रीज में नहीं हुए हैं। इवन इन द यूनाइटेड स्टेट्स इट वाज हेल्ड ओनली इन 1981। जो गेम्स हैं वो प्रिडोमिनेटली यूरोपियन कंट्रीज ही कंडक्ट करती हैं। यूनाइटेड नेशन ने अडॉप्ट किया पहला रिजोल्यूशन कोरोना वायरस के खिलाफ। ऑन अप्रैल 3, 2020 यूनाइटेड नेशंस अप्रूव द रिजोल्यूशन, जिसको यहाँ पर बोला गया है इंटरनेशनल कोऑपरेशन टू फाइट अगेंस्ट कोविड-19। रिजोल्यूशन है वो कहता है कि जो मेंबर कंट्रीज हैं वो मल्टीलेटरलिज्म की तरफ आगे बढ़ेंगी। यूनाइटेड नेशंस रिजोल्यूशन वाज अडॉप्टेड बाय 188 नेशंस। ये पहला रिजोल्यूशन है जिसको यहाँ पर ऑर्गेनाइजेशन ने पेंडेमिक के बाद अप्रूव किया है। रिजोल्यूशन कॉल्ड फॉर द इंटेंसिफाइड इंटरनेशनल कोऑपरेशन, एक्सचेंज ऑफ इंफॉर्मेशन, अप्लाइंग रेलिवेंट गाइडलाइंस फॉर द WHO। कोई भी मीटिंग नहीं हुई इस रिजोल्यूशन की। रिजोल्यूशन साइलेंट मोड में हुआ। UNGA ने अनाउंस किया एक ड्राफ्ट रिजोल्यूशन और सारे के सारे देशों ने, मेंबर कंट्रीज ने वहीं से इनको अप्रूव किया था। रिजोल्यूशन को अडॉप्ट किया गया एज द नंबर ऑफ इन्फेक्टेड केसेस इन द वर्ल्ड हैव क्रॉस्ड 10 lakhs। यूनाइटेड नेशंस एड्रेस करता है कि ये डेडली वायरस वर्ल्ड वॉर 2 से भी ज़्यादा चैलेंजिंग है। ऑर्गेनाइजेशन ने मार्च 23 को एक इमीडिएट सीज फायर की अनाउंसमेंट करी थी ऑल ओवर द वर्ल्ड इन ऑर्डर टू प्रोटेक्ट पीपल इन कॉन्फ्लिक्ट जोन्स। दोस्तों 3 स्कीम लॉन्च की गई हैं यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को बूस्ट अप करने के लिए। जो स्कीम है वो प्रोवाइड करेंगे इंसेंटिव 4 to 6% का, जब एक कंपनी के अंदर इलेक्ट्रॉनिक्स पार्ट की सेल्स हमें बढ़ती हुई नजर आएगी। इंसेंटिव्स यहाँ पर स्कीम के अंदर अराउंड 48,000 करोड़ रुपीज़ के ऑफर किए जा रहे हैं। कंपनी शैल क्लेम द इंसेंटिव्स फ्रॉम अगस्त 1, 2020। इसके अंदर है प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम, इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग क्लस्टर 2.0 और इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट एंड सेमीकंडक्टर्स के प्रमोशन के लिए एक स्कीम आई है। प्रोडक्शन लिंक्ड इंटेंसिव भी यहाँ पर होंगे। 4 to 6% के इंसेंटिव्स होंगे इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स के ऊपर, जहाँ पर सेल्स बढ़ती हुई नजर आएगी। जैसे प्रिंटेड सर्किट बोर्ड्स होते हैं, PCB होते हैं, फोटोपॉलीमर फिल्म्स होती हैं, मार्किंग या पैकेजिंग यूनिट्स होती हैं। EMC 2.0 के अंदर यहाँ पर नेशनल पॉलिसी ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स 2019 जब से लॉन्च हुई थी तब इसको लॉन्च किया गया था। मेन मकसद है इंडिया को ग्लोबल हब बनाना मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग का। की फीचर इस स्कीम के यही हैं कि असिस्टेंस ग्रांट करना इन दी फील्ड ऑफ ब्राउन फील्ड एंड ग्रीन फील्ड इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज। पहले फेज में यहाँ पर 20 ग्रीन फील्ड प्रोजेक्ट्स को अप्रूव किए गए और 3 कॉमन फैसिलिटीज़ को अप्रूव किया गया 15 स्टेट्स के अंदर। जो EMC 2.0 है इट हैज़ बीन लॉन्च्ड स्ट्रेंथन द इंफ्रास्ट्रक्चर बेस ऑफ द कंटेन इलेक्ट्रॉनिक सेक्टर। दोस्तों एक मेन चीज़ ये है कि जो स्पेक्स वाली स्कीम लॉन्च हुई फॉर द इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट स्कीम्स, उसके अंदर 25% का इंसेंटिव दिया जाएगा। जो भी कैपिटल यहाँ पर खर्च होगा इलेक्ट्रॉनिक प्लांट्स, इक्विपमेंट या मशीनरी को इस्टेब्लिश करने में। आपके लिए आज इतनी चीज़ें थी। कैसा लगा आप लोगों को? लाइक का बटन दबाकर मुझे बताना बिल्कुल मत भूलना। सो लव एंड पीस फ्रॉम माय साइड। थैंक यू फॉर हैविंग मी हियर गाइस एंड हैव अ ग्रेट डे अहेड। बाय बाय, टेक केयर।